Hi everyone, welcome back to my channel मेहंदी एंड मोर। रिसेंटली मैंने अपने चैनल पे 2 से 3 वीडियोस डिलीट किए थे क्योंकि मैं कुछ और प्लान कर रही थी बट वो मेकआउट नहीं हो पाया। तो अगेन मैंने वो वीडियोस अपलोड कर दिए हैं। आज का वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज मैं एक काढ़े की रेसिपी आपको बताने वाली हूँ। आज के इस डेट में जहाँ पे पूरे वर्ल्ड में काफ़ी सारी कंट्रीज़ में लॉकडाउन हो चुका है, जिसके वजह से हमारे यहाँ पे तो नॉर्मल लोकल डॉक्टर्स भी अवेलेबल नहीं हैं। तो नॉर्मल कोल्ड एंड कफ में हमें क्या करना चाहिए, यानी कि ये एक घरेलू उपाय है, घरेलू उपचार है या घरेलू काढ़ा आप बोल सकते हो, वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये कोरोना वायरस रिलेटेड वीडियो नहीं है। मेक श्योर, अगेन आई एम रिपीटिंग, कोरोना वायरस रिलेटेड रेमेडी नहीं है। ये नॉर्मल कोल्ड एंड कफ के लिए रेमेडी है एक। क्योंकि अभी रिसेंटली मुझे भी कोल्ड नहीं हुआ था, कफ थोड़ा हो गया था, क्योंकि अभी घर पे हेल्पर्स भी अवेलेबल नहीं है, जिसके वजह से काम भी इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। तो इस वजह से मुझे थोड़ा सा कफ हो गया था, तो मैंने ये घरेलू उपाय किया था, जिसके वजह से विद इन 2 डेज़ में मुझे काफ़ी रिलीफ मिल गया। आई एम बैक टू माई नॉर्मल वर्क। क्योंकि शटडाउन है और हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी यही कहा है कि कोरोना वायरस का सिर्फ एक ही रेमेडी है कि हमें घर पे बैठना है। तो घर पे बैठकर भी और क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं घर पे बैठे बैठे हम हमारी सेफ्टी के लिए, वो मैं डेफिनेटली वीडियो अपलोड करूँगी नेक्स्ट में। आज का वीडियो है इस काढ़े पर, तो मेक श्योर अगर आपको कोल्ड एंड कफ नहीं भी हो तो आज की डेट में ये काढ़ा डेली बेसिस पे 2 टाइम्स लेना बहुत ज़रूरी है। छोटे बच्चे से लेकर बड़े तलक को, छोटे बच्चे से लेकर बुज़ुर्ग को, हर किसी एज ग्रुप को ये काढ़ा पीना ज़रूरी है। डेफ़िनेटली छोटे बच्चों को क्वांटिटी कम देनी है, लेकिन डेफ़िनेटली देना ज़रूरी है। तो इस रेसिपी में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये है इंग्रेडिएंट्स इस काढ़े को बनाने के लिए। सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है तुलसी, तुलसी का पत्ता। ये इसे कहा जाता है काली मिरी। ये है हल्दी। ये है लविंग, तेज, अदरक, जिंजर, और ये है गुड़। नॉर्मल एक बाउल में ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें मिक्स करना है। इतने तुलसी के पत्ते, इतनी क्वांटिटी तो लग ही जाएगी। मिरी आप 5 से 6 डाल सकते हैं। लविंग अगेन आप 4 से 5 डाल सकते हैं। छोटा तेज का टुकड़ा हमें चाहिए, और अगेन जिंजर भी यानी कि अदरक भी हमें इसकी हाफ क्वांटिटी में हमें डालना है, और हल्दी हमें डालनी है क्वांटिटी के हिसाब से। और जितनी क्वांटिटी में आपको जैगरी यानी कि गुड़ डालना है आप डाल सकते हैं। आपको प्रॉपर मीठा यानी कि स्वीट चाहिए तो आप ज़्यादा गुड़ भी डाल सकते हैं। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें एक बाउल के अंदर पानी में मिक्स करके डालना है। मेक श्योर कि ये काली मिरी, लविंग, तेज और जिंजर, इसे आप कूट कर डालें ताकि इसका फ्लेवर प्रॉपर पानी में मिक्स हो जाए। और एक बाउल पूरा पानी लीजिए और ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद आपको उबालना है इस पानी को। जितनी क्वांटिटी आपने ली है उसकी हाफ क्वांटिटी होने तलक आपको उबालना है। दिन में
ट्राई कीजिएगा मॉर्निंग और सोने से पहले रात को आप 2 टाइम ये काढ़ा ज़रूर पिए। ये एक इम्यूनिटी बूस्टर की तौर पर काढ़ा माना जाता है और ये एक आयुर्वेदिक उपचार है जिससे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो ये था काढ़े का रेसिपी। मेक श्योर कि आप डेली बेसिस पे ये काढ़ा पिए। इसके साथ साथ मैंने ऑलरेडी एक वीडियो प्रेगनेंसी में ड्राई फ्रूट खाना क्यों ज़रूरी है वो ऑलरेडी मैंने अपलोड किया है। उस पे मैंने ये भी बताया है कि प्रेग्नेंट ना भी हो तो भी हर एक ग्रुप, मेल हो या फीमेल हो, छोटे बच्चे से लेकर बड़ों को ड्राई फ्रूट खाना ज़रूरी है। तो इन दिनों में प्लीज़ मेक श्योर कि आप ड्राई फ्रूट ज़रूर खाएं। ये भी एक इम्यूनिटी बूस्टर की तरह माना जाता है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप वो वीडियो देखें तो आपको पता चलेगा कि ड्राई फ्रूट में ऐसे क्या क्या गुण पाए जाते हैं ताकि आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में वो हेल्प करे। कोरोना वायरस में आपकी इम्यूनिटी लेवल अच्छी होनी चाहिए। तो जो भी इम्यूनिटी बूस्टर फूड है, वेजिटेबल्स है, फ्रूट्स है, ड्राई फ्रूट्स है, वो ज़रूर आप खाइए ताकि आपकी इम्यूनिटी लेवल बनी रहे। और मेक श्योर कि ये लॉकडाउन के डेज़ में आपको नॉर्मल कोल्ड एंड कफ़ ना हो, क्योंकि काफ़ी क्लाइमेट चेंज हो रहा है। कभी अचानक से ठंडी आ रही है, कभी अचानक से बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो बच्चों को ये ज़्यादा इफ़ेक्ट होगा। तो मेक श्योर ये काढ़ा अब ज़रूर डेली बेसिस पे पिए। एंड मेक श्योर कि आप ये वीडियो ज़रूर सबके साथ शेयर करें क्योंकि मैक्सिमम लोगों को ताकि पता चले और ये काढ़ा डेली बेसिस पे पिए। एंड मेक श्योर टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन। थैंक यू। बाय बाय।